आज दिन भर पैसे से मजे करें। चलो भैया चुप चुप के यहाँ से निकल जाते हैं। अरे बाप रे भैया, देखो चंपा तो वहीं पर बैठी है, अब क्या करें। अरे बाप रे भैया, तुम्हारी वाली बोट का तो हवा निकल गया, रुको मैं कुछ करके आता हूँ। चलो चुप चुप के चंपा के हवा वाले पंप को पाइप से जोड़ देता हूँ ताकि बबलू भैया आसानी से बोट में हवा भर सके। बबलू भैया मैंने जोड़ दिया है, जल्दी से तुम भी जोड़ दो। ठीक है चिंटू, मैंने भी जोड़ दिया। जल्दी से अब बोट में हवा भर जाए, फिर हम निकल लेते हैं। चलो तब तक मैं चंपा के कुछ पैसे भी चुरा लेता हूँ। बबलू भैया देखो मैं कितने पैसे ले आया। अरे वाह चिंटू, अरे इतनी अचानक से हवा कम कैसे हो गई? आज दिन भर पैसे से मजे करेंगे।